दोस्तों अगर आप किसी भी साउंड में से बैकग्राउंड नॉइज़ को हटाना चाहते हैं तो यहाँ पर एक एप्लीकेशन है जिसका नाम है ऑडियो लैब। इसको आप गूगल प्ले स्टोर से जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। इसको जब आप ओपन करेंगे तो यहाँ पर कुछ ऐसा इंटरफेस इसका दिखाई देगा। इसमें आपको बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं, लेकिन अगर आपको बैकग्राउंड नॉइज़ हटाना है तो यहाँ पर एक ऑप्शन है नॉइज़ रिमूवल। आप इस पर क्लिक करके किसी भी साउंड का बैकग्राउंड नॉइज़ हटा सकते हैं। तो दोस्तों आपको ये जानकारी कैसे लगी? अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।